दोस्तों, ये लड़का अपने जादू से यहाँ आ जाता है। तभी इसे प्यास लग जाती है तो ये अपना बाजा बजाकर फिर से गायब हो जाता है और इस लड़के की कोल्ड ड्रिंक उठाकर जादू से सारी पी जाता है। वह खाली बोतल देखकर ये लड़का हैरान हो जाता है और इधर ये आदमी जादू से यहाँ आ जाता है। तभी इसका बाजा जेब में डालते वक्त यहाँ गिर जाता है और ये यहाँ से चला जाता है। इतने में यहाँ ये दूसरा आदमी भी आ जाता है जो इस बाजे को उठा लेता है। जैसे ही ये लड़का बाजा बजाकर देखता है तो ये यहाँ से गायब होकर यहाँ इस जगह आ जाता है और बाजा बजाकर इस आदमी के सारे खजूर खा जाता है और खजूर खाकर फिर से गायब होकर यहाँ आ जाता है। तभी बाजा वाला आदमी अपना बाजा देख लेता है और इससे वापस मांगता है, लेकिन ये बाजा देने से इनकार कर देता है और यहाँ आकर इस सेठ के पैसे चोरी करने की सोचता है और सेठ के पैसे चोरी कर लेता है। तभी सेठ चोर ढूंढने लग जाता है। तो आगे कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर तो आपके भी होश उड़ जाएंगे, लेकिन उससे पहले हे भगवान, जो भी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम लिखे उन्हें अयोध्या नगरी बुला लेना। तो ये आदमी जादू से अपना बाजा छीन लेता है, वह सेठ इसका बाजा बजा देता है।